कहाँ जाएंगे? आंधी आ रही है। अरे ये माँ प्रकृति का वरदान है, तुझे क्या वरना आंधी आ रही है, तू मत जाना वरना उड़ जाएगा। ये माँ देखती इसका बेटा कितना गर्मी में परेशान रखा है, तब आंधी चल रही है, हवा चल रही है, ठंडी चल रही है, तुझे क्या पता। अपन जानता है ना माँ का प्यार प्रेम। प्रकृति मारी पार कर पाए माँ, तेनू प्रणाम लख लख प्रणाम बहू। ओए ऐसे क्या देख रहा है? अपन का वीडियो शूट करता है भाई का, खोपचे में रख के ठोक दूंगा ना, रोकने वाला नहीं पाएगा कोई। एड़ा समझा भाई को, वीडियो कट कर दे, बस बहुत हो गया।